पीपीएससी, जूनियर क्लर्क, पंजाब पुलिस, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट, वेलफेयर डिपार्टमेंट के जो टेस्ट हैं वो टाइपिंग टेस्ट, उर्दू, इंग्लिश और प्रोफिशिएंसी टेस्ट ईद के बाद आपके जो है मैसेजेस आपके पास आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसकी तैयारी के हवाले से अगर आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा ग्रुप व्हाट्सएप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इस वीडियो के इस शॉर्ट के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ से लिंक ज्वाइन कर सकते हैं और आप ये अपनी उर्दू, इंग्लिश टाइपिंग की और प्रोफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। इंटरव्यू के हवाले से डिस्कशन और दूसरी जो चीज़ें वो भी आप इसमें जो है मुख्तलिफ अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से आप ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। थैंक यू।